देखो, आप जो अभी ऑडियो सुन रहे हो वो है आईफोन 13 के माइक की। कोई भी एक्सटर्नल माइक यहाँ पर नहीं लगा रखा है। आईफोन 13 की ये ऑडियो है। आप बताओ मुझे कैसी है। आप देखो, नॉइज़ कैंसिलेशन अगर आपको मैं दिखाऊंगी कितनी है तो मैं एक बार चुप हो जाता हूँ, फिर आपको पता चल जाएगा कि नॉइज़ कैंसिलेशन कितनी आ रही है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कितनी नॉइज़ कैंसिलेशन आपको इसमें देखने को मिलेगी। और ये कम से कम भी अगर देखा जाए तो मेरे से लगभग ये 5 से 6 फीट दूर मेरा डिवाइस रखा है, और इतनी दूर ये मेरी आवाज़ जो है यहाँ पर क्लियरली, मतलब आप बताओ मुझे नीचे कमेंट करके कैसी लग रही है। मुझे तो परफेक्टली लग रही है।